हेलो फ्रेंड, आई एम डॉक्टर हर्षद रावल, एमडी होम्योपैथ्स, और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, मैंने जो आगे का वीडियो में बताया है कि ऑरमटिनाइटिस क्या है, इसका क्या साइन एंड सिम्टम्स है, क्या कॉम्प्लिकेशंस होता है और क्या होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसके बारे में बताया है। तो ये ज़रूर देखना। मेरा जो ये मेरा डिस्क्रिप्शन में उसकी चैनल बताया, वो चैनल मैंने लिंक भेजा है, तो आप शॉर्ट देखना। आज जो मैं वीडियो बताता हूँ उसका घरेलू उपचार और मैं 1 पॉइंट एक्सरसाइज बताता हूँ। जिन लोगों को ऑरमटिनाइटिस है वो टिनाइटस के बारे में वो जाने या क्या खुराक में बदलाव कर सकते हैं, और साथ में जो मैंने पहला वीडियो में होम्योपैथिक मेडिसिन बताया हुआ है, ये दोनों जो संकरण करेगा तो उनको ये ऑरमटिनाइटिस के रोग से बच सकते हैं। मित्रों, ऑरमटिनाइटिस क्या है तो मैं आपको शॉर्ट में बताता हूँ। जो दर्दी को कान में से आवाज़ आता है, उनको खुद को सुनाई देता है। ये कई कई बार दर्दी को घंटी जैसा आवाज़ आता है, कई बार कोई कागज़ फटता है ऐसा कोई आवाज़ आता है, कई बार उंदर कट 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 कुछ कटता है ऐसा आवाज़ आता है, कई बार रसोई घर में जैसे हमारे कुकर की सीटी बजता है ऐसा आवाज़ आता है। कई बार दर्दी को ऐसा लगता है कि कोई कोई जो रेलवे का इंजन होता है ऐसा कोई वो विजलिंग साउंड आता है। कई बार दर्दी को झरने का आवाज़ आता है, समुद्र का पानी का आवाज़ आता है, कई बार रिकोइंग साउंड आता है, कई बार घंटी बजता है, झांझर बजता है, इसी तरह कान में आवाज़ आता है, उसको टिनाइटस बोलते हैं। ये टिनाइटस होने का कारण अलग अलग होता है, एक्सटर्नल भी होता है, इंटरनल भी होता है। एक्सटर्नल में कई बार आप कोई ऐसे एरिया में जो ज़्यादा ट्रैफिक वाले एरिया हो, या आप कोई म्यूज़िक कोई संस्था में जुड़े हुए हो, या कोई मिलिट्री में कहीं भी ऑपरेशंस जो आवाज़ होता है धड़ाका, इसमें काम करते हो तो उनको एक्सटर्नल ऐसा हो सकता है। कई बार आप कान में जो ईयर बड रखते, ईयरफोन रखते हैं और हैंड स्प्रिंग रखते हैं, और इसके वजह से लाउड नॉइज से आप जो सुनते हैं म्यूज़िक, इसके वजह से भी हो सकता है। कई बार इंटरनल कॉज कोई मिनियल डिजीज़ हो, आपका जो हड्डी में सड़ना हो, या आपके कोई ऑडिटरी नर्व्स में ट्यूमर हो, आपको हाइपरटेंशन हो, या कोई इंजरी की वजह से हो, कोई ड्रग इंड्यूस हो, तो भी आपको ये हो सकता है। आयुर्वेदिक में उसको वात प्रकृति माना गया है। जैसे हमारा वात प्रकृति बढ़ता है, ऐसे कान में भी वात है, ये वात बढ़ता है, तब हमारा ये जो वायु का डिस्टर्बेंस रहता है, इसके वजह से हमारे ऑडिटरी नर्व्स इन कंट्रोल हो जाता है, इसके जरिए हमको आवाज़ आ सकता है। मित्रों, ये जो आवाज़ आता है खुद दर्दी ही सुन सकता है, कोई कोई अलग कोई दर्दी उसको कोई दूसरे व्यक्ति सुन नहीं सकता है। ये ओनली सिम्टम्स उत्पन्न होता है। ये सिम्टम मैंने बताया कि किसको हाइपरटेंशन हो, कोई ड्रग इंड्यूस हो, या आपको कोई शरीर में से फ्लूइड लॉस हो गया हो, तो इसके जरिए भी आपको ये हो सकता टिनाइटस होने का संभावना रहती है। इन लोगों को टिनाइटस का जो प्रॉब्लम रहता है तो इसका मैं 2 एक्सरसाइज बताता हूँ। कई बार जो टिनाइटस होता है, हमारा यूस्टेशन नलिका में जो प्रेशर होता है, ये जो प्रेशर बैलेंस नहीं कर पाता है। ये जो जनरली जो टिनाइटस जो यूस्टेशन नलिका होता है, ये हमारा गले, कान और ब्रेन में इक्विलिब्रियम प्रेशर देता है। जैसे हमारा गले में प्रेशर बढ़ जाता है तो ये कान में डिस्ट्रीब्यूट करता है, ब्रेन में डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। ऐसे तरह ब्रेन में भी कोई ज़्यादातर प्रेशर आ गया, स्ट्रेस हो गया, तो कान और हमारे यूस्टेशन नलिका में प्रेशर होता है, रिलीज़ कर देता है। ऐसे तरह उनका जो फंक्शन होता है। पर कई बार यूस्टेशन नलिका में जो प्रेशर होता है और इसके जरिए आपको टिनाइटस होता है, तो ये मैं एक एक्सरसाइज बताता हूँ, ये आप घर में करना। 10-15 दिन करोगे तो आप शॉर्ट इसमें से बाहर निकल सकते हैं। तो आपको क्या करने का है, ये जो दोनों कान है उसको खींचने का है 90 एंगल, और आपका जो मुंह है उसको खोलने का है। 10 से 15 बार ऐसा करने का है, रिलीज करने का है। ये भी फिर से करो, 3 बार करो, 10 से 15 मिनट रिपीट करो। इसे धीरे धीरे करने से हमारा जो गला की जो मांसपेशी है इसमें जो शिथिलता आ जाती है, और हमारा जो यूस्टेशन नलिका का जो प्रेशर होता है वो रिलीज हो जाता है। जो पर्दे में जो जो असंगनता आई हुई है ये नॉर्मल करता है, और जिन लोगों को एक्यूट टिनेटस का जो प्रॉब्लम होता है वो ठीक कर सकता है। दूसरे लोगों को क्या करने का है, टिनेटस का जो प्रॉब्लम हो और उसका
कान में ये कॉनकेव हो गया है तो उसको नाक बंद करने का है, मुंह बंद करने का है। नाक मुंह बंद करके उसको हवा है एक गालों में भरने का है। ऐसे नाक और मुंह बंद करके जो हवा होती है उसको गालों में भरने का है। इसके जरिए हमारे जो कान का जो जो पर्दा है उसमें मूवमेंट्स होता है, और जो कॉन्वेक्स हो गया है कॉन्वेक्स हो गया है, कॉन्वे हो जाएगा, तो इसमें जो जो टिनाइटस का जो हमला है वो थोड़ा टाइम स्थिर कर सकता है। ये ज़्यादातर करने से तुम्हारा जो सर्दी की वजह से हो या कोई इन्फेक्शन की वजह से हो या कान में कोई पानी जाने के बाद भी ओरम टिनाइटस हो या आपको कोई वायु की वजह से ओरम टिनाइटस हो, ये 10 से 15 दिन प्रक्रिया करा करो तो इससे भी ठीक हो सकता है। मित्रों, जो कान के जो नीचे और कान के ऊपर के बाजू में कान के इंटरनल जो ऑर्गन है इसका प्रेशर पॉइंट होता है। तो आप सुबह में उठ के यहाँ से स्टार्ट करके धीरे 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 ऑडिटरी जो कैनाल है इसमें आप धीरे धीरे जो प्रेशर पॉइंट आप दबाओगे तो कान के जो अंदर ब्लड प्रेशर ब्लड है और ज्ञान तंतु है उसको ये इक्विलिब्रियम करता है। जो हमारा ट्यूनिंग्स होता है ये नॉर्मल करता है। एक्यूप्रेशर है, एक सिस्टम ऑफ मेडिसिन है। तो ये आप करने से आपका जो कान का में मवाद आता है, कान में रस्सी आती है या कान में आपको कोई आवाज़ या टिनाइटस का प्रॉब्लम हो, ये मिनरल डिजीज़ हो तो दर्दी को राहत कर सकता है। मित्रों, कई बार हमारा वायु के लिए भी यही प्रॉब्लम रहता है। तो जिन दर्दी को जो वायु का प्रॉब्लम ज़्यादा रहे उनको ये मरी जो होता है ब्लैक पेपर होता है, ये 4 से 6 बजे 5 से 6 मरी जो ब्लैक पेपर बोलते हैं वो खाने का होता है। खाने से उनको जो वायु होता है पेट का कम हो जाएगा। इस एक वायु बढ़ने से हमारा शरीर में सब वायु पर इफेक्ट होती है, तो इससे कान का वायु में भी इफेक्ट होती है, तो ये कंट्रोल कर सकता है। मित्रों, वायु के लिए जो अदरक है ये बहुत उपयोगी है। तो आप अदरक या मध हनी के साथ ले सकते हैं या अदरक चाय में या दूध में डाल के भी लो, तो धीरे धीरे आपका जो वायु का प्रकृति के कारण जो आपको जो कान में टिनाइटस होता है वो ठीक कर सकता है। मित्रों, होम्योपैथिक में मूलर ऑयल आता है। मूलर जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, आपको ये जर्मन मेडिसिन मैं बताता हूँ पिक्चर में, ये आपको लाके 2-2 ड्रॉप डालने से एक्सटर्नल आपको ये ठीक कर सकता है जो आवाज़ आता है। तो फिर भी घरगथ्थू आपको जो उपचार करने का है तो आप 5 कली जो लहसुन होता है वो उसको छीन लो, और इसमें तली का तेल आता है, इसमें उसको भूंज के 2-3 चम्मच रख के उसको पकाइए। साथ में अजवाइन आता है, तो अजवाइन को फूका करके 1-2 ग्राम अंदर डालिए और उसको पीस के उसको थोड़ा बॉईल कीजिए। गर्म करने के बाद एक बॉटल में उसको भर दो, 2-2 ड्रॉप दोनों कान में डालने से आपको जो टिनाइटस का प्रॉब्लम हो या आपको कोई रस्सी आता हो, कान में आवाज़ आपको नहीं सुनाई देता हो, या आपको जो कान में पेन भी होता है कोई ठंडक की वजह से, साइनस की वजह से, तो इसमें राहत कर सकता है। तो मित्रों, मैंने ये जो होम मेडिसिन बताया है, 2 एक्सरसाइज बताया है, आप शॉर्ट करोगे तो कान का रोग लगता है छोटा रोग है, पर कई बार तो हमारा ये लाइफ को स्टक कर देता है। हमारा डे बाय डे का जो कम्युनिकेशन का जो हियरिंग लॉस हो जाता है, तो हम कई बार साइकोलॉजिकल, कई बार एंग्जाइटी या डिप्रेशन में आ जाते हैं। तो आप ये ज़रूर करना, इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। साथ में जो नहीं मिटता है तो मैंने जो बताया हुआ है अगले वीडियो में, जो नीचे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में बताई हुई है, ये लिंक ओपन करके आप होम्योपैथी के बारे में मैंने 5-6 दवा बताया हुआ है। तो आपका जो सिम्टम मैच करता है ऐसे कोई दवा लेने से आपको जो टिनाइटस का प्रॉब्लम है इसमें मुक्ति मिल सकती है। मित्रों, मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दीजिए, तो जिन लोगों को ज़रूरत हो तो इसको एक सेवा का भाव बना रहे। मित्रों, मेरा